إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد قال جل وعلا في كلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزیز بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اور ہم کو مسلمان بنایا اور امت محمدی میں پیدا فرمایا اور اس امت کے امتی ہونے کا احساس ہمارے دل میں اللہ نے ڈالا۔ یہ تینوں چیزیں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تو ہمیں انسان نہیں پیدا کرتے، ہمیں کوئی اور چیز ہم بنتے، یا پھر اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ہمیں انسان پیدا کرتے مگر مسلمان نہیں بنتے، اور اگر اللہ چاہتے تو ہمیں مسلمان بھی بناتے مگر کسی اور نبی کی امت کے امتی بناتے، کسی اور وقت میں اللہ پیدا فرماتے۔ مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے محض صرف اپنے فضل و کرم کی بنا پر یہ تینوں چیزیں اللہ نے ہم کو عنایت فرمائی کہ انسان بھی بنایا اور مسلمان بھی بنایا، اور مسلمان محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں امت کے مسلمان اور امتی ہونے کا شرف اللہ نے ہمیں عنایت فرمایا، اور اس شرف کے اوپر اس سے زیادہ اور اس سے بڑا شرف یہ عنایت فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ آپ کے اور ہمارے دل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا احساس پیدا فرمایا۔ اور وہ احساس کیا ہے؟ وہ احساس نبوت کا جو کام ہے، وہ نبوت کا کام کرنے کا شوق، اور وہ نبوت کے کام کو اپنی ذمہ داری سمجھ کے اس کام کو کرنے کا شوق اور اس کی طرف جستجو، یہ اللہ نے ہمارے دل میں ڈالا۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے اور ہمیں مسلمان بناتے مگر کسی اور نبی کا امتی بناتے تو یہ نبوت کا کام ہمارے لیے نہیں ہوتا، کیونکہ نبوت کا کام تو صرف خاتم النبیین کی امت کو دیا گیا، دعوت و تبلیغ کا جو کام ہے وہ صرف خاتم النبیین کی امت کو دیا گیا، دوسروں کو کسی کو نہیں دیا گیا۔ دوسرے انبیاء کا کام انبیاء کرتے تھے، اور جو امتی تھے ان انبیاء کے تو ان کا کام تھا کہ نبی کی بات مانو، اللہ کی عبادت کرو، بس یہ تمہارا کام ہے کہ اللہ کی ایک اللہ کی عبادت کرو اور نبی کی بات مانو۔ دین کو پھیلانا، دعوت کا کام کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف بنی نوع انسان سے کرانا، یہ امتیوں کا کام نہیں تھا، یہ انبیاء کا کام تھا۔ اور اللہ جب ایک نبی کا کام ختم ہو چکتا، وہ نبی ختم ہو جاتے، اس کے بعد میں کچھ وقت گزرتا اور پھر کام کی ضرورت پڑتی تو اللہ دوسرے نبی کو بھیجتے تھے۔ مگر جب خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اللہ نے فرمائی، اور یہ اللہ کی مشیت تھی کہ اس کے بعد میں کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، تو آپ نے فرمایا لا نبی عبادی ولا امت عبادک، کہا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں۔ تو جب یہ اللہ کی مشیت تھی کہ اس طرح یہ نبوت کا کام، نبوت کو ختم کرنا ہے، تو مگر نبوت کا جو کام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف بنی نوع انسان کو کرانا ہے، تو یہ کام تو جاری تھا۔ تو اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت
किसी वक्त पर या किसी कौम पर या किसी कबीले पर या किसी मुल्क पर वो ख़त्म नहीं हुई। आपकी नबुव्वत तो सारी इंसानियत के लिए, सारी दुनिया के लिए है, और आपकी नबुव्वत कायम है क़यामत के दिन तक। तो नबी आना ख़त्म हुआ, मैं नबुव्वत का काम ख़त्म नहीं हुआ। तो काम जब ख़त्म नहीं हुआ तो काम करेगा कौन? तो ये काम की जिम्मेदारी इस नबी के उम्मतियों को दी गई। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने खुद फरमाया अपने नबी को कि तारुफ आप अपना इस तरह से कराइए कि कहिए कि कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन तबानी। कहा कि अपना तारुफ इस तरह से कराइए कि ये मेरा रास्ता है, मैं अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ, और ये दावत बड़े खुले दलाइल के साथ मैं दावत देता हूँ, अला बसीरतिन, और ये काम मेरा है, अना व मन तबानी, और मेरे इत्तबा करने वालों का काम है। तो डेफिनेशन दे दिया गया, डिफाइन कर दिया गया कि मुहम्मदी कौन है, मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती कौन है, वो है जो कि इस काम को लेके चले। अना व मन तबानी, आपने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ने कहा कि कह दीजिए कि मेरा काम है और मेरी इत्तबा करने वालों का काम है। तो अगर कोई ये कहता है कि भाई दावत का काम मेरा काम नहीं है, तो फिर वो खुद सोच ले कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत में है कि बाकी वो अपने आप को उम्मत से खारिज कर रहा, पता नहीं क्या है। तो यहाँ कोई फतवा देना मतलब नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ कि इस आयत की रोशनी में अगर आपने देखा तो साफ तौर पे ये एक डेफिनेशन कर दिया गया कि भाई उम्मती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती कौन है। ना अरब है, ना अजम है, ना काला है, ना गोरा है, ना मर्द है, ना औरत है, हर वो शख्स है चाहे वो कहीं का भी हो जो कि इस काम को लेके आगे चलने की उसके अंदर ख्वाहिश हो, तो ये काम है। तो सबसे पहले मैं आपको 11 चीज़ें बोलने वाला हूँ आज इंशाल्लाह। तो सबसे पहला काम दावत करने वालों का, दावत के काम करने वालों का सबसे पहला सेवा और सबसे पहला उनका फ़र्ज ये है कि अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अता फरमाएं। शुक्र जो है अल्लाह का वो अदा करें कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमको इस काम से नवाजा। और बाकायदा इस ताल्लुक़ से आप अपनी इनफरादी तौर पे गौर व फिक्र करें, खामोशी से एक जगह बैठ के आप सोचें कि आप क्या कुछ कर सकते थे, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने वो सारे कामों से आपको फारिग करके इस काम में अल्लाह लगाया। करने को तो बहुत कुछ काम है दुनिया के अंदर, और ऐसा नहीं कि ये, मैं ये नहीं कह रहा हूँ करने को काम के अंदर ये बात नहीं है कि दूसरा हर काम हराम है, नहीं, अच्छे काम भी बहुत हैं। हराम काम की हम बात नहीं कर रहे हैं, हम उसकी ज़रूरत ही नहीं बात करने की, आप लोग तो करोगे भी नहीं, मगर अच्छे काम भी दूसरे बहुत कुछ हैं। मिसाल के तौर पर आप आज जो है कुछ पेड़ लगा सकते थे, या आप किसी को गरीबों को खाना खिला सकते थे, बुरी बात नहीं, अच्छी चीज़ है, उसमें भी अल्लाह आपको नेकी देगा। मगर इन सारे कामों में अफजल तरीन काम कौन सा है? अफजल तरीन काम उस शख्स का काम है जो कि अफजल तरीन शख्स है। बड़ों का काम बड़ा होता है, और सब में बड़ों में बड़े कौन? मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सबसे पहले आपका और हमारा फर्ज यह है, मैं भी करता हूं, आपको भी इसकी ताकीद करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला का बेइंतहा शुक्र अदा करें। जब ये मजलिस ख़त्म हो जाए, जाएं एक सजदा करें और कहें कि अल्लाह आपका करम है, आप मुझे किस काम में आपने लगाया। करेंगे भाई इंशाल्लाह। दूसरी चीज़, जब काम करना सोचा और जब काम करने के लिए आप तैयार हुए, तो काम हर काम के ताल्लुक से ये चीज़ है कि कोई भी काम अगर आप करने के लिए तैयार हुए तो फिर उस काम के ताल्लुक से तरबियत हासिल करना बहुत ज़रूरी है। कोई भी काम बेतरबियती से नहीं होता। ऐसा नहीं कि मैं खड़े हो गए, आप कहे मैं जो है वो कार्डियक सर्जन बनूंगी या कार्डियक सर्जन बनूंगा तो लाइए चाकू। अब कोई बोला भाई ऐसी क्या बात है भाई, सर्जन तो सर्जरी करना, भाई काटना है ना, तो आप लेट जाइए चाकू दीजिए हाथ में। ऐसा नहीं होता। उसके लिए आप कार्डियक सर्जन बनना चाहते, बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छा आज़म है, अल्लाह तबारक व तआला आपको उसमें कामयाब करे, मगर उसके माने ये है कि आप 12 साल से लेकर 16 साल तक आप उसके ऊपर आपने लिख दिया कि आज से 16 साल के बाद में जाके मेरे हाथ में स्कैल्पल थमाया जाएगा, और 16 साल की इसके अंदर पहले तो मेहनत करनी पड़ेगी कि सीखना पड़ेगा कि कार्डियक सर्जरी क्या होती है, और कार्डियक सर्जरी तक पहुँचने से पहले आपको इंसान के घुटने और टखने से लेकर उसके तालू तक का समझना पड़ता है पहले तो, कि ह्यूमन बॉडी क्या चीज़ है, फिजियोलॉजी क्या चीज़ है, एनाटॉमी क्या चीज़ है, वगैरह वगैरह वगैरह, वो सब समझ के करके और उसके अंदर मश करके और उसमें तरबियत हासिल करके, और आखिर में जब
क्वालिफिकेशन हो जाता है तो आपको हाउस सर्जनशिप जो दी जाती है वो क्या है? तरबियत है। एक मुसलह के हाथ के नीचे आप काम करते हैं। ये तो अजीब दीन के साथ खिलवाड़ लोगों ने कर लिया है कि, और अच्छी नीयत से करते, बेचारे जानते नहीं है कि, समझते कि साहब कहीं एक किताब कहीं से पढ़ लिया, कहीं कुछ चार हदीस पढ़ लिया, कहीं कुछ दो कुरान की आयत पढ़ लिया, समझते हम तो बस आलिम दीन हो गए, हमारा काम हम सारी दुनिया को दावत देते रहेंगे, हमारा कुछ करना की जरूरत ना इस्लाह की ज़रूरत है, ना तरबियत की ज़रूरत है, ना अपने ऊपर गौर करने की ज़रूरत है, बस किसी की भी बिल्कुल मुस्तस्नी समझते, अपने आप को मुस्तस्ना समझते हैं कि हमको किसी की भी ज़रूरत नहीं है। ये तो दीन के साथ खिलवाड़ है। अगर आप साइकिल का टायर बनाना भी चाहते हैं, साइकिल का पंक्चर बनाना चाहते हैं, तब भी आपको सीखना पड़ेगा कि पंक्चर बनाते किस तरह। तो तरबियत की बे इंतहा अहमियत है। अब आज इतनी तफसील के अंदर तरबियत और तस्कियतुल नफ्स और तरबियतुल अखलाक, इसको आप एक उनवान बना लीजिएगा, और मैं भी आपका कोर्स देख रहा था अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अंदर बहुत हद तक ये चीज़ जो है वो कवर हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, मगर और ज़्यादा इसके अंदर आपको खुद अपनी तरफ से आपको मेहनत करनी पड़ेगी इसके पीछे, कि तज़कियतुन नफ्स और तरबियतुल अखलाक, दिल का पाक करना और अखलाक की तरबियत। देखिए अल्लाह तबारक व तआला का कलाम पाक है, अल्लाह का पाक कलाम एक गंदी जगह नहीं आता। तो पहले उस जगह जहाँ पे कलाम को बैठाना है, अल्लाह के दीन का काम जहाँ पे करना है, वो जगह को पहले पाक करना ज़रूरी है। और किन चीज़ों से पाक करना, ये तो सारा एक मजमून, वो अपनी तरफ एक अपना एक अलग मजमून ही है। तो अब उसकी उस तफसील में यहाँ पे हम जाने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है, इंशाल्लाह मौका मिला तो करेंगे, वरना वैसे भी एक हमारा तरबियत की सीरीज़ चल रही है फजर रिमाइंडर्स की, आई थिंक टुडे वाज द 20th वन और समथिंग, एंड देर आर अनदर आई थिंक अबाउट 25 और 26 मोर दैट आर रिमेनिंग, जो तज़कियतुन नफ्स और तरबियतुल अखलाक पे है। तो वो आप सुनते जाइए फजर रिमाइंडर्स, और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अगर हमको तौफीक दी और कुव्वत दी और ताकत दी और हिदायत दी, तो फिर इंशाल्लाह इसके ऊपर पूरे 52 के ऊपर वो खुतबात बनाए जाएंगे, और वो किसी वक्त इंशाल्लाह वो किताब की शक्ल में भी आ जाएगी, तो आप उसको पढ़ सकते हैं। मगर ये किताबों के पढ़ने का मतलब नहीं है, इसके अंदर मेहनत करनी पड़ती है, तज़किया और तरबिया। अब इसके अंदर देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह अंबिया की तरबियत फरमाई। ये काम जो है अंबिया का काम है, और अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया की भी तरबियत अल्लाह ने फरमाई। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने चुना, और फिरौन तक भेजना था मूसा अलैहिस्सलाम को, और मूसा अलैहिस्सलाम की तरबियत अल्लाह को अल्लाह चाहते करना चाहते थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को क्या किया? मूसा अलैहिस्सलाम के जो वाक़यात हम कुरान के अंदर अल्लाह ने मुख्तलिफ जगह पे, या तकरीबन समझिए कि 28 पारों में है, 30 में से मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है। तो मूसा अलैहिस्सलाम की का जो एक आपकी जो एक फितरत करीमा थी, तो बड़े जोश वाले आदमी थे, और बड़े समझे कि वो अज़म वाले थे, और बड़े क़ुव्वत ताकत वाले थे, और जो उनका उनकी जो तारीफ़ आती है कि वो किस तरह थे, तो बड़े ऊंचे पूरे और बहुत कवि और हैकल थे। तो मूसा अलैहिस्सलाम को गुस्सा ही बहुत था, तो चुनाचे कुरान के अंदर खुद अल्लाह ने जिक्र फरमाया कि वो आदमी जो खप्ती का जो वाक़या है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको, मूसा अलैहिस्सलाम ने कोई मारने के लिए नहीं मारा, उन्होंने तो सिर्फ उसको हाथ लगाया, वो मर गया है उसको, अब हाथ ज़रा ज़ोर से लग गया तो मूसा अलैहिस्सलाम का। तो लिहाजा तरबियत मतलूब थी अल्लाह को कि भाई नबी को भेजना है, और नबी के अंदर गुस्सा तो नहीं हो सकता, यानी कि नबी मारता डंडा लेके लट लेके फिराता फिर नहीं, तो फिर नबी के गुस्से को किस तरह तरबियत की जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने मदियन को भेजा और 10 साल बकरियां चरवाया, 10 साल अल्लाह ने बकरियां चरवाया। मेरा आर्टिकल है ऑन लीडरशिप लेसन्स फ्रॉम हर्डिंग शिप, आई डोंट नो इफ आप पढ़े या नहीं, आई विल सेंड इट, तो उसके अंदर खुद एक मजमून है पूरा अपनी तरफ कि 10 साल अल्लाह ने बकरियां चरवाई। क्यों? क्योंकि नबी को तैयार करना था, मिजाज के अंदर एक नरमी लानी थी, जब्त लाना था, सब्र लाना था, और गुस्से को पीने की एक एक फितरत लानी थी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने नबी की तरबियत अल्लाह ने फरमाई मुख्तलिफ। आप कुरान अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग कुरान की स्टडी आप लोग कर रहे हैं, अल्लाह आपको कुरान के फहम में अल्लाह तबारक व तआला आपका जहन खोले, और अल्लाह आपके दिलों को खोले, और कुरान मजीद के नूर से आपकी ज़िंदगियों को और आपके दिलों को अल्लाह मामूर फरमाए, कि ये गौर व फिक्र की ज़रूरत है। तरबियत के बिना दावत का काम कोई भी नहीं कर सकता, हत्ता कि अंबिया की भी तरबियत की गई, अल्लाह ने तरबियत फरमाई।
अब अम्बिया से हट के आप दूसरी जगह आइए तो इब्राहिम अधेम एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, बल्ख के बादशाह थे अफ़गानिस्तान में। तो जब वो उनको सूझी कि भाई दीन की तरफ जब रगबत हुई तो निकले एक शेख की तलाश में कि मुसले हो, कोई तिसला करने वाला हो। तो एक जगह गए, एक साहब उनको बताया किसी ने कि भाई आप फलाने शेख के पास जाइए। वहाँ गए तो वहाँ गए और जाके कहा कि मैं फलाना फला हूँ और आपके पास आया हूँ सीखने के लिए, दीन सिखाइए। तो उनके शेख ने कहा कि देखिए वो उधर मेरा अस्तबल है घोड़े का, तो उस अस्तबल के अंदर आप अपने लिए जगह थोड़ी सी साफ़ कर लीजिए और वहाँ बैठिए, अल्लाह का जिक्र करिए बस। उसके बाद में बस वहीं बैठे रहिए और जिक्र करते रहिए अल्लाह का। तो अब ये बल्ख का बादशाह है और उसको घोड़े के अस्तबल में बिठाया जा रहा है। तो खैर वो गए, अब जब गए उस्ताद के पास और गए जब शेख के पास तो फिर माननी है शेख की, तो गए और बैठे और अपनी जगह थोड़ी सी साफ़ कर ली। और घोड़े का अस्तबल तो ऐसा नहीं कि वहाँ पे कोई मोतिया चमेली की खुशबू आपको आए, तो वहाँ पे बैठे और अपने जिक्र में अल्लाह के अल्लाह अल्लाह करने में वो मशगूल हो गए। और शाम में जब वो सईस जो है वो जब घोड़ा ले आया वापस, चराने घोड़ा ले गया था, तो शाम में जब घोड़ा लेकर आया तो शेख ने उसको बुला के कहा कि देखो वो तुम्हारे अस्तबल में एक आदमी बैठा हुआ है, जब तुम घोड़े को बांधोगे और अस्तबल की तुम जो झाड़ू वाड़ू करोगे तो थोड़ा सा कचरा उस आदमी के ऊपर ऐसे डाल देना। तरबियत हो रही है, तरबियत कितनी बारीक चीज़ है ये आप इसके ऊपर गौर करिए। हम इसका तो हम भूल ही गए, हमारे पास तो आजकल इसका सिस्टम ही ख़त्म हो गया कि तरबियत क्या चीज़ होती है। हम किताब के पढ़ने को तरबियत समझते हैं, किताब से कोई तरबियत नहीं मिलती। तरबियत तो इंसान के साथ बैठने से मिलती है और वो इंसान भी कोई आम आदमी नहीं, वो आदमी आपका मर समझे। आप दवा के अगर आप बीमार हैं तो आप किसी भी आदमी को सड़क पर खड़े रहकर आप दवा नहीं पूछते, आप तो डॉक्टर के पास जाते हैं। और अगर आपका मर्ज जो है वो आँख का है तो आप पेट के डॉक्टर के पास नहीं जाते, आप तो ऑप्थल्मोलॉजिस्ट के पास जाते हैं। तो तरबियत का मसला भी इसी तरह का है कि जो शेख है वो डॉक्टर है, वो आपके मर्ज को पहले समझे। तो शेख ने उसको सही उसको कहा कि तो उसके ऊपर तुम थोड़ा कचरा डालो, तो वो गया वो उसने साफ करते करते कुछ कचरा डाला। अब आप सोच के देखिए कि इब्राहिम अधेम पहले तो बल्ख के बादशाह महलों के पले हुए, पहली बात तो उनको अस्तबल में बिठाया गया और उसके बाद में एक सईस बादशाह के सामने, सईस कौन है बादशाह के सामने, वो सईस की तो एक मच्छर की भी उसकी हैसियत नहीं है, बल्क में तो शायद वो सईस को देखते भी नहीं। और यहां वो सईस उनके ऊपर कचरा डालता है। अब आप सोचिए वो आदमी के दिल में क्या गुजरी होगी, वो क्या हुआ होगा। और तो खैर इब्राहिम अदेम ने उसको कुछ सुना बना दिया तो वापस आया, आगे शेख को उसने कहा कि भाई आपने तो मुझे ये कहा कि उसने तो मुझे ये सब कह दिया आदमी ने। तो इब्राहिम अधेम रहमतुल्लाह अलैह के शेख ने उनको उस अस्तबल में 12 साल रखा, 12 साल वो उस अस्तबल में गुजारे। अब आप ये सोच के देखिए, ये किस्सा तो हमने बोल दिया मगर आप ये सोच के देखिए कि 12 साल उनके शेख ने उनको कोई बेड़ी डाल के बांधा तो नहीं था ना घोड़े के साथ में। वो चाहते तो उड़ के चले जाते, वो कहते हैं कि भाई आप तो बेवकूफ़ आदमी हो, क्या हमने आपसे, हम तो आपसे दीन सीखने के लिए आए और आप हमको घोड़े के अस्तबल में बिठाते हैं, आपको तो शर्म नहीं है, आप तो बेअकल आदमी है, आप तो शेख होने के काबिल नहीं है, है? बोल सकते थे ना भाई, या ये नहीं भी कुछ बोलते वो चले जाते वहां से उठ के तो क्या कर लेता शेख। तो 12 साल जो इब्राहिम अधेम रहमतुल्लाह अलैह उस घोड़े के अस्तबल में गुजारे वो घोड़े की मोहब्बत में नहीं गुजारा, अल्लाह की मोहब्बत में गुजारा कि अल्लाह को पाना है तो ये रास्ता है। और ये रास्ता क्यों है, क्योंकि अंदर जो है वो किब्र है, बहुत बड़ा मर्ज है, बहुत बड़ा मर्ज है, आसानी से हल नहीं होता। और जब तक के वो मर्ज को हल नहीं किया गया जगह अल्लाह नहीं मिलते। मैं आपसे इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि तरबियत की नजरअंदाजी, तरबियत को अगर आप नजरअंदाज करेंगे तो फिर आपको दीन नहीं आएगा और दीन को सिखाने का ना तरीका आएगा, ना दीन की समझ आएगी, ना फहम आएगा, ना लोगों के दिलों पे असर होगा और ना अल्लाह राजी होंगे। तो तरबियत और तस्कियत तो नफ्स, नफ्स को साफ करना और तरबियतुल अखलाक, ये बे इंतहा ज़रूरी चीज़ है। तो ये हमारा 11 में से दूसरा हुआ। और जैसे मैंने कहा आपसे कि तफसील इसकी जो है वो हमारे फजर रिमाइंडर में भी है और इंशाल्लाह आगे भी आएगी, वो आप उससे राबता करें। तीसरी चीज़ ये है कि दीन की दावत का काम क्या है। दीन की दावत का काम अल्लाह तबारक व तआला का तारुफ कराना है,
अल्लाह की तरफ दावत देना है, अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाना है, अल्लाह का तारुफ कराना है। तो आप ये बताइए, सोचिए कि क्या कोई शख्स उसका तारुफ करा सकता है जिसको वो खुद नहीं जानता है? एक साम सिंपल बात है ना भाई, अगर आप मेरा तारुफ कराना चाहते हैं तो पहली बात यह है कि आप मुझे जाना, मैं हूं कौन। तो आपसे गुजारिश और सवाल यह है कि अगर आप खुद अल्लाह को नहीं जानते तो आप तारुफ कैसे कराएंगे? आप अल्लाह को ही नहीं जानते, मैं नहीं कहता हूं कि आप नहीं जानते, मैं एक सवाल कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि अगर कोई शख्स अल्लाह को नहीं जानता और अल्लाह की तरफ दावत देने का उसके अंदर, उसकी दावत देने की उसको ख्वाहिश है, या दावत देने का दावा करता है, या दावत देना चाहता है, तो किस तरह देगा? तो अल्लाह तबारक व तआला को जानना बेइंतहा जरूरी है, तब जाके फिर आदमी अल्लाह की तरफ दावत दे सकेगा और अल्लाह की तरफ बुला सकेगा और अल्लाह तबारक व तआला का तारुफ करा सकेगा। और अल्लाह को जानने का तरीका क्या है? अल्लाह को जानने का तरीके के दो स्टेप्स हैं। पहली स्टेप और पहली सीढ़ी अल्लाह को जानने की यह है कि आप अल्लाह के कलाम को जानें, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को आप पढ़ें, अल्लाह के कलाम से आपको मोहब्बत हो जाए, अल्लाह के कलाम के अंदर आप रस बस जाए और कलाम अल्लाह का आपके अंदर रस बस जाए। क्योंकि ये अल्लाह तबारक व तआला का कलाम वो चीज़ है जो कि इस दुनिया में, इस जिंदगी के अंदर हमको अल्लाह से करीब तर पहुँचा सकती है, इससे ज़्यादा क़ुर्ब अल्लाह से हमारा हासिल नहीं हो सकता, हम अल्लाह को देख नहीं सकते। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला से गुजारिश है और दुआ है कि अल्लाह एक दिन वो लाए जबकि हम अल्लाह को खुद देखें, जैसे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपनी आंखों से देखोगे अल्लाह को। मगर इस जिंदगी के अंदर की बात नहीं है वो। तो अल्लाह के कलाम को हम पढ़ें और अल्लाह के कलाम को समझें और अल्लाह का कलाम हमारे अंदर रस बस जाए, हमारी एक एक जर्रे जर्रे में और हमारे एक एक रेजे रेजे के अंदर। और दूसरी और उससे भी बड़ी अहम बात यह है कि हम जबकि कलाम पाक के पढ़ने पर, तिलावत पर, तजवीद पर, लहन पर हम तवज्जो देते हैं तो उसके असर पर तवज्जो दें कि इससे मेरे अंदर क्या हो रहा है। ये हम कभी भूल जाते हैं, हमारी तवज्जो सिर्फ अल्फाज पर रहती है, उसके तलफ्फुज़ पर रहती है, ज्यादा से ज्यादा उसके माने पर रहती है कि भाई इसके माने क्या है, मगर हम उन अल्फाज से मेरे अंदर क्या हो रहा है ये हम नहीं सोचते, ये हम नहीं सोचते कि उन अल्फाज से मेरे अंदर क्या हो रहा है। अब इसकी दलील क्या है? इंशाल्लाह जो भी बात आपके सामने की जाएगी दलाल के साथ की जाएगी। इसकी दलील क्या है कि असर होना जरूरी है? इसकी दलील अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया सूरतुल अनफाल में, इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। अल्लाह ने फरमाया मोमिनिन तो वो हैं जो के जिनके सामने जब अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र आता है तो उनका दिल वजिलत कुलूबुहुम, उनका दिल कांप उठता है अल्लाह की शान और शौकत से, अल्लाह की अजमत से। तो इंसान को, आपको इस बात पे गौर करना चाहिए, जब आप कलाम पाक की तिलावत करते हैं तो आपको गौर करना चाहिए वक्तन फोक्तन रोक के कि मैं अभी इतनी जो आयत है मैंने अभी पढ़ी तो मेरे दिल पर क्या असर हुआ। And this effect is measurable. You have to be able to feel the effect. ये कोई ऐसा नहीं कि आपके एक वहम नहीं है, ये चीज़ तो आपको मकदार है उसकी, आप समझ सकते हैं, आपको देखना चाहिए कि भाई ये असर अल्लाह के कलाम का मेरे दिल पर क्या हुआ। और अगर अल्लाह के कलाम का दिल पर आपका असर नहीं हो रहा तो ये एक बहुत बड़ा मर्ज है, बहुत बड़ा मर्ज है। वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमान, अल्लाह ने कहा कि जब मेरी आयात इनके सामने तिलावत की जाती हैं या जब ये मेरी निशानियों को दुनिया में देखते हैं तो इनका ईमान बढ़ जाता है, ज़्यादा तुम ईमान। तो सवाल अपने आप से करें कि भाई अभी मैंने कुरान पढ़ा या अभी मैंने कुरान सुना या मैं अल्लाह की निशानियों को दुनिया में देखता हूँ या देखती हूँ तो मेरे ईमान का क्या हाल है।
ये तो अजीब आज का मुसलमान है कि अल्लाह का कलाम पढ़ता भी है, सुनता भी है, अल्लाह की आयत की का नज़ारा भी करता है और दुनिया के अंदर डरा डरा फिरता है और सारी दुनिया से डरता है और भागा इधर भाग रहा उधर, ना अपनी शक्ल दिखाना चाहता है कि भाई शक्ल से खुदा ना खास्ता मालूम हो जाए कि मैं मुसलमान हूं, ना आदात व अतवार से, ना नाम से, हैं? ये कौन सा इस्लाम है भाई? अल्लाह तो कह रहे हैं कि मेरी आयात की जो पढ़ोगे और सीखो और सुनोगे तो तुम्हारा तो ईमान जोश में आना चाहिए, ईमान तो बढ़ना चाहिए। और अल्लाह ने इस आयत को की तकमील कहां पे फरमाई? अल्लाह ने फरमाया वा अला रब्बिहिम यतवक्कलून। क्या असर है इसका कि जब इंसान अल्लाह के आयात की तिलावत करे और सुने और उन आयात का उसके दिल पर असर हो तो उसका इफेक्ट क्या है, उसका नतीजा क्या है कि वो अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल करता है। देखिए दीन की दावत का काम लोगों को देने का काम है, लोगों को देने का काम है। और मैं आपसे अर्ज करता हूं कि आप वही दे सकते हैं जो आपके पास है, अगर आपके पास नहीं है तो आप दे नहीं सकते। आप मालदार आदमी के पास जाओगे और उससे आप कहोगे कि मुझे मर्ज की दवा दे, वो कहेगा भाई मैं पैसे देता हूं, डॉक्टर के पास जाओ दवा ले लो, मेरे पास दवा कहां से, मेरे पास तो माल है, ज्यादा से ज्यादा तुम्हारी मदद मैं माल से कर सकता हूं कि भाई डॉक्टर की कितनी फीस है बोलो मैं देता हूं, मेरे पास दवा थोड़ी है। जो आदमी के पास है वही दे सकता है, उससे बढ़ के तो नहीं दे सकता। तो आपके पास अल्लाह होंगे तो आप अल्लाह देंगे, आपके पास अल्लाह पर तवक्कुल होगा तो आप तवक्कुल सिखाएंगे, आपको जब अल्लाह तबारक व तआला के खजानों से लेना आएगा तब आप लेकर दूसरों को देंगे। तो पहले अल्लाह के खजानों से लेना सीखिए, तो अल्लाह तबारक व तआला से ताल्लुक जोड़ना, अल्लाह को जानना, अल्लाह कौन है, और जानने से मुराद अल्फाज नहीं है, दिल के अंदर, दिल के अंदर। कई वाक़ियात हैं सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के, अज़ान सुनते तो किसी का रंग फ़ख़ हो जाता, किसी कोई तकाँपने लगता। सैयदना अली करमल्लाहु वजहहू रज़ियल्लाहु अन्हु फरमा के ताल्लुक से कि आपका चेहरा सफ़ेद हो जाता, क्यों होता? किसी ने पूछा कि क्या हो गया, तो कहा कि तुम नहीं सुन रहे हो क्या बोल रहा मोहसिन, ना मोहसिन तो कह अल्लाह अकबर तुम्हारे पे कोई असर नहीं हुआ, उल्टा मुझसे सवाल कर रहे हो। वाकयात का बयान करना कोई एंटरटेनमेंट नहीं है कि कहानी का हिस्सा सुना के चले गए, नहीं। जब वाकया सुनते हैं किसी के ताल्लुक से, किसी बुजुर्ग के ताल्लुक से, किसी सहाबी के ताल्लुक से, नबी के ताल्लुक से, तो अपने अंदर गौर करें कि ये चीज उस आदमी में थी, मेरे में है कि नहीं है, और नहीं है तो क्यों नहीं है, आदमी तो वो भी थे, इंसान थे। तो अल्लाह से ताल्लुक जोड़ना, ये ताल्लुक जोड़ने के लिए जो नंबर वन चीज है, सबसे पहली चीज जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने सारे अंबिया पर फर्ज किया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से लेकर के शुरू तक, वो है तहज्जुद की नमाज, जो सूरह मुजम्मिल की तिलावत हुई। ये तरबियत का सूरा है, ये तरबियत का सूरा है। अल्लाह तबारक व तआला ने पहली इसकी पांच आयत के अंदर अल्लाह ने तरबियत बयान फरमा दी कि अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फहु अव इन्क़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआना तरतीला इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन थक़ीला إن ناشية الليل هي أشد إن ناشية الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا। अल्लाह ने कहा है मेरे हबीब है मेरे नबी खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए, और कितना खड़े हो, सारी रात खड़े हो जाइए, कुमिल लैल पूरी रात खड़े हो जाइए, इल्ला खलीला निस्फहु अव इन्क़ुस मिन्हु खलीला औ ज़िद अलैहि, आधी रात या उससे कम उससे ज्यादा, और खड़े होकर करने का क्या है? अल्लाह ने कहा सबक सुनाइए, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, कभी इसका गौर किया आपने कि क्या माने? तर्जुमा तो आपने कर दिया, रिसाइट द कुरान इन मेजर्ड टोन्स, व्हाट डज इट मीन? हिफ्स के हिफ्स का उस्ताद शागिर्द का दौर सुन रहा भाई, कभी सोचा
उस्ताद कौन है, अल्लाह जल्ला वाला, शागिर्द कौन है, मोहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह कह रहे हैं सबक सुनाइए, आपके ऊपर जो जो भेजा है उसको सुनाइए, कैसे पढ़ते हैं, क्या समझा क्या नहीं समझा, अभी तो आपसे बहुत काम लेना है तो सबक सुनाइए। वरतिलिल कुरान तरतीला इज अ क्लास गोइंग ऑन, कभी सोचा इसके ताल्लुक से? और क्यों किया जाए सब? अल्लाह फरमाते हैं हम ये जानते हैं, अल्लाह फरमाते हैं कि आपके ऊपर तो बहुत बड़ा वजन डालना है, बहुत भारी काम आपको देना है, अल्लाह की तरफ दावत देने का काम आसान काम नहीं है। आज हम समझते हैं कि हमने एक टी शर्ट पहन ली, बाहर खड़े हो गए, दावत का काम हो गया। है जी, इतना आसान होता तो नूह अलैहि सलाम 950 साल क्यों करे मगज पक्षी, दिन रात दिन रात दिन रात लोगों के पीछे लगे रहे लगे रहे लगे रहे लगे रहे 950 साल। ये तो हमारे पास अल्फाज हो गए बस, 950 किसको बोलते भाई? हिस्ट्री में आप लोग बैठ के इसके बाद में डू अ प्रोजेक्ट, गो बैक फ्रॉम हियर 950 ईयर्स, और इंडियन हिस्ट्री के अंदर ही आप 950 ईयर्स बाहर पीछे जाइए और देखिए कि इसके अंदर कितनी सल्तनतें बदली, कितने बादशाह आए और गए, कितने जनरेशन खत्म हो गए, और उनके क्या आसार हैं और क्या आसार नहीं है। ये आप डू दैट एज ए प्रोजेक्ट। और नूह अलैहि सलाम को पैदा होते तबलीग नहीं करे तो उनकी जो भी उम्र थी, और उसके बाद में सैलाब हुआ, उसके बाद में वो जब गए तो उनकी उम्र तो बहुत लंबी थी। तो आप ये 950 ईयर्स का तो आप प्रोजेक्ट करिए पहले। और ये एक आदमी की उम्र थी और वो एक शख्स लगा रहा अल्लाह की तरफ दावत देने के लिए, तो अल्लाह तबारक तआला ने खड़ा किया और अल्लाह तबारक तआला ने कहा कि मेरे नबी सबक सुनाइए, क्योंकि बहुत बड़ा और बहुत अहम काम आपको देना है। और फिर अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि हम ये जानते हैं कि रात में उठना बहुत ही अशद, बहुत मुश्किल है। हम जानते हैं कि रात का उठना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है, मगर डिसिप्लिन के लिए और अल्लाह के कलाम को समझने के लिए यह सबसे बेहतरीन वक्त है। तरतीब सिखाई जा रही है, तरबियत की जा रही है नबी की, अल्लाह अपने से ताल्लुक जोड़ रहे हैं। अल्लाह कह रहे हैं कि सुबह में जाके जब अल्लाह की तरफ दावत दोगे तो पहले अपना चार्ज तो करो, बैटरी प्लग इन करो चार्जर, वरना फोन नहीं काम करेगा। फोन फोन के वैसा ही दिखेगा, फोन की शक्ल नहीं बदलेगी, मगर काम नहीं करेगा, कनेक्शन नहीं लगेगा, क्योंकि बैटरी आपकी मर चुकी है। बैटरी को रोज चार्ज करना बहुत जरूरी है। अभी सूरत के ताल्लुक से आपको एक और बात बताता हूं। आखिरी आयत की तिलावत नहीं, पता नहीं क्यों आप लोगों ने तिलावत नहीं की, आपने 19th आयत पे आपने खत्म कर दिया सूरा, हालांकि 20वीं आयत भी तो थी। इस सूरे के अस्बाबुन नुज़ूल में यह है, सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये 19 आयतों के बाद में आखिरी आयत को एक साल तक अल्लाह ने भेजा नहीं, नाजिल नहीं फरमाया, और 12 महीने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा तहज्जुद को फर्ज की तरह पढ़ते थे। 12 महीने फर्ज की तरह पढ़ते थे, उसके बाद में अल्लाह ने आखिरी आयत भेजी। तो उस आखिरी आयत में क्या हुआ? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर तो तहज्जुद फर्ज थी, वो तो कहीं भी वो तो खत्म नहीं हुआ, वो तो बदला नहीं, मगर जो सहाबा के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ आसान फरमा दिया। मगर मैं आपको एक दावे के साथ कह सकता हूं कि जो सहाबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 12 महीने तहज्जुद फर्ज की तरह पढ़ते थे, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं होगा कि जो उसके बाद में तहज्जुद को छोड़ा। सवाल ही नहीं पैदा होता, सवाल ही नहीं पैदा होता। उसके बाद में 12 महीने के बाद में जो आखिरी आयत सूरह मुजम्मिल की आई, और देखिए कितनी खूबसूरत आयत है और कैसे ताल्लुक की आयत है और कैसे अल्लाह और बंदे का ताल्लुक उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाते हैं। अल्लाह ने फरमाया इन रब्बक यालम अन्नक तकूमु अदना मिन थुलुथैल लैल वनिसफहु व थुलुथहु व ताइफतुम मिन अल्लदीना मअक वल्लाहु युकद्दिरुल लैल वन नहार علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. कैसे ताल्लुक क्या आए थे? अल्लाह फरमाते हैं कि हमारे नबी हम जानते हैं, आप खड़े हैं, आपके साथ जो खड़े हैं सबको हम देख रहे हैं, हम जानते हैं कौन कौन आपके साथ खड़ा, कोई पूरी रात, कोई आधी रात, कोई कुछ। और अल्लाह ने कहा कि हम ये भी जानते हैं, तो अल्लाह ने कहा कि वो आप कुरान पढ़िए और उनको पढ़ा, उनको पढ़ने के लिए बोलिए, जितना भी मा तयसर मिनहु, जितना तुम आसानी से पढ़ सकते हो, जितना तुम पढ़ सकते हो, जितना लंबा कर सकते हो। और क्या क्या तूल थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत कुरान की तहज्जुद में, क्या उसका जानते हैं आप लोग अहादीस? जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक साहबी आए खड़े हो गए, सोचा कि नबी के साथ मैं तहज्जुद पढ़ लेता हूं, तो आए खड़े हो गए पीछे, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतुल फातिहा के बाद में सूरतुल बकरा आपने शुरू किया तिलावत, तो ये साहबी ने सोचा कि शायद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई 100 आयत पढ़ेंगे, और आपने 100 के आगे शुरू किया, आपने समझे कि 200 आयत पढ़ेंगे, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा सूरतुल बकरा ख़त्म किया। कितने पारे हुए भाई? 2.5 पारे हो गए। उसके बाद में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसके आगे का सूरा शुरू कर दिया, सूरह आल इमरान। अब ये साहबी ने कहा, ये ने सोचा कि साहब अच्छा चलिए इसके अंदर भी 50 आयत पढ़ेंगे, 100 आयत पढ़ेंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह आल इमरान को ख़त्म किया, उसके बाद का सूरा है सूरतुन्निसा, आपने वो सूरा शुरू किया। तो वो साहबी ने कहा मैं उसके बाद में मैं अपनी नमाज छोड़ के भाग गया। बाद में आके कंप्लेंट किया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, शिकायत की क्या यार अल्लाह के नबी मैं तो खड़ा आपके पीछे नमाज पढ़ने के लिए, मगर मेरे बस की बात नहीं, मैं क्या इतना यहां तक आ गया तो मैं तो क्यों करते थे। आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि आपके जो पैर है, पैर मुबारक जो सूज जाते खड़े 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 खड़े, आपका तरीका था तहज्जुद पढ़ने का, आप खड़े होकर तिलावत करते, फिर आप बैठ जाते, तिलावत कंटिन्यू करते, फिर आप खड़े हो जाते, फिर आप तिलावत करते, फिर आप रुकू में जाते, ये भी आपका एक तरीका था नमाज पढ़ने का तहज्जुद के अंदर, आपके पैर सूज जाते। आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा कि अल्लाह के नबी आपके तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपके तो सारे गुनाह सब भागे पिछले सब अल्लाह ने बख्श दिया, आपको तो अल्लाह ने जन्नत दे दी, आप तो अल्लाह के नबी है, आप इतनी और तकलीफ से बोल रही है, उनको तो आपकी तकलीफ देखी नहीं जाती थी, तो आपको इतनी तकलीफ उठाने की क्या जरूरत है? तो क्या जवाब दिया आपने? हाँ भाई आप तो जानते हो ना क्या जवाब दिया, कहा कि क्या मैं शुक्रगुजार बंदा नहीं बनूं अल्लाह का, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा नहीं बनूं कि अल्लाह ने मुझे इतना नवाजा है? अगर आप लोग दीन का काम करने पर सीरियस हैं तो आज से ये नियत करिए कि आपकी आखिरी सांस तक तहज्जुद की नमाज कजा नहीं होगी। करेंगे भाई नियत? हाँ। चाहे आप सफर में हो, चाहे आप कहीं हो, चाहे कुछ हो, मसाइल में मत पड़िए, मसाइल में मत पड़िए। मैं हमारे दोस्तों को बता रहा था, मैं साउथ अफ्रीका जा रहा था, तो यहाँ से 10 बजे की फ़्लाइट है, वो दुबई पहुँचती है 12 बजे, और वहाँ से 2-3 बजे कुछ साउथ अफ्रीका की फ़्लाइट है, तो यहाँ से 10 बजे की फ़्लाइट जब है तो मैं तो ईशा विशा सब पढ़ पढ़ा के करके जो भी हमारा मामूलात सब ख़त्म करके मैं गया, और दुबई में मेरी नियत थी कि भाई दुबई में जब कुछ करने का तो है नहीं और फजर तो बाद में होगी, तो यहाँ दुबई में जाएंगे लाउंज में खाना वाना खाएंगे, थोड़ी देर सो जाएंगे 1-2 घंटा, और उसके बाद में फिर दूसरी फ़्लाइट पकड़नी है। तो चुनाती उसी तरह मैं गया लाउंज में, खाना वाना खा के करके मैं लेट गया। अब जब मैं लेट गया तो मेरे जहन में ख्याल आया कि भाई तहज्जुद पढ़ना है, तहज्जुद पढ़ना चाहिए। मैं आपसे कह रहा हूँ कि मसले मसाइल में मत पढ़िए, अल्लाह के दीन की दावत का काम करना है तो मसाइल से आगे बढ़ के काम करना पड़ेगा। तो मुझे ख्याल आया कि तहज्जुद पढ़ना है, तो फौरन जो है वो जो हमारा पर्सनल एडवाइज़र है जो सबके साथ लगा हुआ है, आपके साथ भी वही है, तो पर्सनल एडवाइज़र जो है बड़ा मुफ्ती है, तो उसने फौरन फतवा दिया
उसने कहा हजरत सफर में तो फर्ज नमाज भी खसर है, वहाँ भी अल्लाह डिस्काउंट देते हैं, चार की जगह दो पढ़ो। ये ताजुद कहाँ से लगा लिया आपने, क्या जरूरत है, आप ईशा हो गई, सब हो गई, अब आप आराम करो, खाना वाना खाए, सो जाओ, और फिर ट्रेन पकड़ना है, समझे ना। सफर में कहा कि ताजुद, ताजुद नफिल है भाई, फर्ज नमाज भी खसर है तो नफिल का क्या ताल्लुक है। अल्लाह का करम है, अल्लाह तबारक तआला ने मेरी मदद फरमाई, तो मैंने मुफ्ती को और एक फतवा मैंने दिया, मैंने कहा कि सफर की दुआ मकबूल है, और वो सफर की दुआ अगर तहज्जुद में सजदे में की जाए तो उसका क्या कहना। तो भाग गया मुफ्ती है, तो मैं क्या वजू किया, मैंने अपनी तहज्जुद पढ़ी आराम से, अल्लाह का करम है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये एक फितना है जो कि इल्म के सीखने वालों के साथ लगाव है, कि शैतान करता यह है कि आपसे वो खुदा ना खासा कोई हराम काम तो नहीं करा सकता, तो करता यह है कि आपके इल्म के अंदर ही आपको पैतरा बदल के वो आपको वहीं पे उड़ा देता है, कि आप अपने इल्म की वजह से एक बेहतर काम को छोड़ के एक कम काम को आप पकड़ लेते हैं, कि भाई यहाँ इसकी ज़रूरत नहीं है। देखिए ज़रूरत को भूल जाइए, ज़रूरत तो आम लोगों के लिए है, ज़रूरत अंबिया का काम करने वालों के लिए नहीं है। अंबिया का काम करने वालों के लिए तो अपने आप को थकाना है, इस राह के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा करना है, कम करना नहीं है कि मिनिमम अपना मिनिमाइजेशन, बस मिनिमम कर दिया हो गया, नहीं नहीं नहीं, अपने आप को थकाना है इस काम के अंदर। तो तहज्जुद को अपने आप के ऊपर क्या करना भाई, फर्ज कर लेना है। आज से करेंगे सब लोग इंशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैर। चौथी चीज, अपने आप को गुनाह से बचाएं, अपने आप को गुनाह से बचाएं। नेक काम करना बहुत अच्छी चीज है, मगर गुनाह से बचना उससे ज्यादा अहम चीज है, क्योंकि जो गुनाह होते हैं उनमें से कुछ गुनाह ऐसे हैं कि जो कि आपके नेकियों को ख़त्म कर देते हैं। तो इसकी मिसाल जो देते हैं अक्सर, बड़ी अच्छी मिसाल है कि साहब आपने जेब में पैसा लेके, अब आजकल तो नुमाइश चल रही है हैदराबाद में, आप लोग सब गए होंगे नुमाइश को, आए नहीं गए, कोई नहीं गए, अल्लाह हमको, कुछ ऐसे करते कुछ ऐसे करते। अगर कोई आदमी नुमाइश को जाए और जेब में उसके पैसे हों, मगर जेब में सुराख हो, या वो उसके पैसों की तरफ से, वो उसका पैसों की तरफ वो ख्याल नहीं करे, किसी ने उसका जेब मार दिया, अब जब चीज़ खरीदने गया तो लगा पैसा ख़त्म हो गया, पैसा है ही नहीं। तो आमाल को बचाने की बहुत ज़रूरत है। तो कौन सी चीज़ आमाल को, कौन से गुनाह ऐसे हैं जो कि आम हैं और आमाल को खा जाते हैं, ज़रा एक का नाम लीजिए भाई। हाँ, गीबत, गीबत। खैर यहाँ मेरा कोई सारे जितने ऐसे गुनाह हैं उसकी कोई लिस्ट फेरिस बयान करना नहीं है, ये गीबत काफ़ी है, कि गीबत ऐसा अमल है जो कि अपने हमारे नेक आमाल को ज़ाय करता है, ख़त्म करता है, और वो नेक आमाल उस शख्स को जाते हैं जिसके बारे में हमने गीबत की। अब गीबत तो आप उसी की करते हैं जिसको आप नहीं चाहते हैं, जिससे आपको नफरत है। आप सोच के आप देखिए कितनी अकलमंदी की बात है, कि गुनाह नेकी देना भी है तो उसको दे रहे जिससे नफरत है भाई। इसीलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि मुझे गीबत करनी है तो मैं मेरी वालदा की गीबत करता हूँ, कम अज़ कम मेरे नेकियाँ जो है मेरी वालदा को जाएंगे, मेरी नेकियाँ मैं इसको कह भाई, जिसकी हम गीबत करते हैं उसको हम, वो तो हम उसको नहीं चाहते ना, हमको किसी आदमी से नफरत है इसलिए तो गीबत करते हैं। तो इसलिए कौन सी अकलमंदी है उस आदमी को आप अपने नेकी दे रहे हैं और उसका गुनाह अपने आप पर, अपने आप के ऊपर ले रहे हैं। तो गुनाह से इज्तनाब किया जाए और तौबा की कसरत हो, तौबा की कसरत हो। और तौबा की शुरू क्या है, तीन शुरू है तौबा की। पहली शर्त तौबा की ये है कि इंसान हकीकतन नादिम हो, हकीकतन नादिम हो, ये नहीं कि तौबा कर ले, नहीं, हकीकतन नादिम हो। दूसरी चीज नदामत की का सबूत क्या है कि फिर वो काम कभी नहीं करे, यानी कि बार बार वही काम, ना मैं नादिम भी फिर दूसरा दोबारा वही काम, नहीं, बार बार वो काम, फिर दोबारा वो काम कभी नहीं करे, हकीकतन नादिम हो, दोबारा वो काम कभी नहीं करे। और तीसरी बात ये कि अगर वो काम जो भी आपने किया था जिसके बारे में आप तौबा कर रहे हैं, अगर वो ऐसा काम था जिससे किसी को कोई ज़र्र पहुंचा, तो फिर उसकी आप तकमील करें, उस ज़र्र को आप ज़ाय करें, जैसा भी है उसके, उसका जो कॉम्पेंसेशन है उसको आप दें, जैसा जो भी है, तो वो आपका करना ज़रूरी है। कि आपने किसी की गिबत की तो फिर आप जाके उससे माफ़ी चाहें कि साहब मैंने ऐसा किया, और जितने लोगों को आपने उसके बारे में बोला उन लोगों से आप जाके कहें कि मैं झूठी थी, मैं झूठा था, मैंने ऐसा नहीं करना चाहिए था। देखें आप गिबत कितना बड़ा प्रॉब्लम है, ये हो भी नहीं सकता, क्योंकि आप पता नहीं कितने कितने साल से कितों की आप बुराई कर रहे हैं, वो कहाँ कहाँ आप, तो ये जो
घूमता है दुनिया के अंदर, तो तौबा की ये शुरू है। और तीसरी चीज़ इसके अंदर, गुनाह से इज्तनाब के अंदर, गुनाह से इज्तनाब किया जाए, तौबा तौबा के अंदर तो कसरत से तौबा की जाए। और तीसरी चीज़ बहुत अहम ये है कि हलाल कमाया जाए और हलाल खाया जाए। मुसलमानों की आज सबसे बड़ा फितना ये है कि हराम खाते हैं, हलाल नहीं खाते। और आप समझ रहे होंगे कि भाई हम हराम कैसे खाते, मैं बताता हूँ कैसे खाते। सबसे ज़्यादा और सबसे कॉमन हराम ये है कि हम जो मुर्गियाँ खाते हैं, ये मुर्गियाँ आती हैं फैक्ट्रियों से, गोदरेज की फैक्ट्री है और कौन सी फैक्ट्रीज है, ये फैक्ट्रियों से आती हैं। और वो फैक्ट्री प्रोसेस चिकन्स आर नेवर हलाल, नो मैटर वेदर दे हैव अ हलाल स्टैम्प और नॉट। मैं खुद फैक्ट्रीज देख चुका हूँ, मैं आपको देख के बोल रहा हूँ, यहाँ पे तफसील बयान करने का वक्त नहीं है, वरना मैं आपको तफसील से बता सकता हूँ। नो फैक्ट्री प्रोसेस चिकन इज हलाल, नो मैटर विच स्टैम्प इट कम्स विथ। हम क्या देखते हैं, मुर्गी है खाओ, नहीं। मैं तो एक मजाया तौर में कहता हूं कि उस मुर्गी को खाओ जिसके चाचा के नाम जानते हो, जो अनजानी मुर्गी मत खाओ, समझे। हर मुसलमान खा रहा है आजकल, हरम में बैठ के खा रहे, उबरा करके बाहर जाके अलबैक का चिकन खा रहे हैं, अलबैक कम्स आउट ऑफ अ फैक्ट्री। हाउ मेनी चिकन डू दे, तुम क्या बात कर रहे थे, वो दैट ऑस्ट्रेलियन गए, पर आवर हाउ मेनी डू दे प्रोसेस, 300,000 चिकन्स पर डे दे आर प्रोसेसिंग। जरा समझ करो, केएफसी का मैं नाम सुना कहीं से, कोई बोल रहे थे, हाँ? ऐसा सवाल मत करो जिसका जवाब आप खुद जानते हैं। जज़ाकअल्लाह खैर, बहुत अच्छा सवाल किए। केएफसी हलाल है क्या? मैं आपसे भी क्या कहा, मैंने कहा कि अगर, ये मैंने कहा, मैं कह रहा हूँ, सुनिए गौर से सुनिए, अगर हलाल और हराम की जगह अगर मैं आपसे कहता कि जहर है, या जहर बड़ी चीज़ है, जहर आपने कब खाया होगा, है? खाते तो यहाँ बैठते नहीं, मगर अगर मैं आपसे कहूँ कि उसके अंदर वो चीज़ है जिससे आपको शदीद एलर्जी है, कुछ लोग एलर्जी होती है, कुछ खाते के साथ ही फौरन बस बिल्कुल दवाखाने में लेना पड़ता है, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि साहब देखिए इसके अंदर एलर्जी हो सकती है, वो चीज़ एलर्जन इज मे बी देयर, जब आप सिर्फ अगर उस पर लगा स्टैम्प है कि एलर्जन नहीं, आप खा लोगे? नहीं, क्योंकि आप कहेंगे भाई वो स्टैम्प तो छोड़ो, जान के तो लाले मेरे पड़ने हैं, स्टैम्प होगा या नहीं होगा, अगर वो स्टैम्प वाला गलत स्टैम्प मारा तो मरने वाला तो मैं हूं, तो आप 100 बार सवाल करेंगे, नहीं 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 ये कहां से बनाया, किसने बनाया, कहां से लाए, क्या नहीं करे, क्या नहीं करे, आवाज वाला आदमी स्टैम्प नहीं, स्टैम्प हम कुछ नहीं, अगर मैं खाया यहीं मैं मर जाऊंगा, फिर तेरा बेड़ा गड़क हो जाएगा, हां बोलोगे नहीं बोलोगे? इसी तरह आप तहकीक करें कि दैट चिकन विच यू आर ईटिंग इज इट हैंड स्लॉटर्ड और इज इट मशीन स्लॉटर्ड, is it, does it come out of a factory or has somebody personally slaughtered this chicken? tehqeeq aap kare, aur agar aapki tehqeeq mein agar aapko tawaniyat nahi hai to aap us cheez ko haath mat lagaye, thoda musalmanon ko sharam karni chahiye। hamare jo brahman bhai hai wo sari zindagi gosht nahi khate apne khuda ko razi karne ke liye, ek din do din nahi, sari zindagi nahi khate, अंडा भी नहीं खाते। और हम मुसलमान ऐसे हैं कि एक बार अगर मुर्गी नहीं खाए तो हमको ऐसा लगता है कि मेरी तो जिंदगी खत्म हो गई। अभी सोच के देखा था। मैं इसलिए कह रहा हूं कि अगर आपने हराम खाया तो आपकी दुआ अल्लाह कबूल नहीं करता। दलील, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु घर तशरीफ लाए और नौकर था, नौकर से पूछा भाई कुछ खाने को है, तो नौकर ने एक प्याला दूध था उसने दिया, तो आप पी लिए, आपने जब पी लिया तो नौकर ने कहा कि हजरत आप हमेशा मुझे कोई भी चीज़ खाने पीने से पहले आप उस चीज़ के ताल्लुक से मुझे सवाल करते हैं, कहाँ से आया, क्या है, क्या नहीं, आज आपने सवाल नहीं किया। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु
ने उस आदमी से कहा कि भाई जब मैं इतनी तहकीक से जब कोशिश करता हूँ और तू जानता है तो मैं, मेरी तो तवक्को यह है कि तू मुझे ऐसी वैसी चीज़ कभी नहीं देगा, ये दूध कहाँ का था? तो उसने कहा कि दूध का ये था किस्सा कि कहा कि मैं मुसलमान होने से पहले मैं जो है वो जादूगर था और जादू करता था, और कहा कि मदीने से कुछ दूर पे एक कबीला है, उस कबीले के मैंने कुछ कबीले के लिए मैंने कुछ किया था और उस कबीले ने मुझे उस जादू का एवज मुझे उस दिन नहीं दिया, उसका जो भी उजरत थी उसने मैंने वो लोगों ने मुझे उसकी उजरत नहीं दी। कहा कि आज उस तरफ से मैं गुजर रहा था तो उन लोगों ने उस जादू की उजरत में मुझे एक प्याला दूध दिया, तो मैं घर में ले आया, आपने मांगा मैंने दिया, आपने पी लिया। बाकी वाकया बयान करने से पहले जरा फिक्र का मसला समझिए, आप लोग सब दीन सीख रहे हैं, आप तो जानते हैं मसला क्या है। फिक्र का क्या मसला है कि अगर आपने कोई ऐसी चीज जो कि फी नफसी हलाल है, वो चीज अगर आपको किसी और ने तोहफतन दी तो आपको खाना या पीना जायज है कि ना जायज है? हाँ भाई जायज है, बिल्कुल जायज है, बिल्कुल जायज। अगर मैंने आपको दूध दिया या मैंने आपको मुर्गी खिलाई या मैंने आपको कोई चीज खिलाई जो फी नफसी हलाल है, मगर मेरी आमदनी, चाहे समझे कि मैं कोई बैंक में काम करता हूँ, मैं मेरा कुछ लेन देन का पैसे का धंधा है या मैं शराब की दुकान है, नऊज बिल्ला मेरी नहीं है, मैं बोल रहा हूँ कि उस तरह से कुछ हो और वो आमदनी से मैंने इसको खरीदा इस चीज़ को, मगर आपको तो तोहफतन मैंने दिया और फी नफसी वो चीज़ तो हलाल है, तो आपके ऊपर उस वो गुनाह नहीं है। हालांकि उसी मेज़ पर बैठ के अगर आप और हम खाना खा रहे हैं तो वो खाना मेरे लिए हराम है, आपके लिए जायज़ है, क्योंकि आपको तोहफतन मिल रहा और फी नफसी वो अपनी ज़ात के ताल्लुक से तो वो हलाल है, पहली चीज। दूसरी चीज, आप रोजे से हैं और आप भूल गए कि मैं रोजे से हूं, आपने खा लिया और खा लिया भी मैं छोटा मोटा नहीं, मैं कहा आप पेट भर खाना खा लिया समझो, मिसाल के तौर पर नफिल रोजा है, रमजान में तो नहीं होता, मगर नफिल रोजा आपने कभी रखा और भूल गए और आपने पेट भर खाना खा लिया, आपका रोजा बरकरार है कि खत्म हो गया? बरकरार है, बरकरार है, क्यों? कि अल्लाह तबारक व तआला भूल पर नहीं पकड़ते। तो पेट भर खाना खा लिया, मैं एक मजे का किस्सा अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक से, एक आदमी आया आके कहा अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को कि कहा कि हज़रत मैं जो है वो रोजे से था आज और एक जगह मैं गया, भूल गया, उसने कुछ खाना दिया तो मैं पेट भर खा लिया, मेरा रोजा बरकरार है। तो आपने कहा बिल्कुल कोई फिक्र की बात नहीं, बरकरार। उन्होंने कहा नहीं नहीं अभी खत्म, मेरा किस्सा खत्म नहीं हुआ। कहा मैं वहाँ से और एक जगह गया और वहाँ पे उसने कुछ खाने को दिया वो भी खा लिया, बरकरार है? कहा नहीं कोई बरकरार है, नहीं नहीं अभी खत्म नहीं हुआ, गया और एक तीसरी जगह गया वहाँ भी खाने को दिया वहाँ भी खा लिया। तो अब वो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हंसने लगे, कहा कि तुमको रोजे की आदत नहीं है लगता है, है? तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि मसला फिक्र का क्या है कि फी नफसी ही चीज अगर हलाल है और तोहफतन दी गई, आपकी मिल्कियत नहीं है, किसी और ने आपको दिया, तो आपको पीना या खाना जायज है, और वो चीज आपने भूल से भी अगर आपने कोई चीज पी लिया और खा लिया तो वो उससे आपके दीन पर कोई असर नहीं है, फिक्र का मसला सही है कि नहीं है? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु फिक्र जानते थे कि नहीं जानते थे? हैं कि हम ही जानते हैं, ज्यादा जानते थे ना भाई, क्या किया, अमल क्या था आपका? आपने उल्टी करना शुरू किया, हलक में उंगली डाली, आपने उल्टी करना शुरू किया और आप उल्टी करते गए करते गए करते गए, हत्ता के खून निकलना शुरू हुआ। जब खून निकलना शुरू हुआ तो लोगों ने आके पकड़ा, क्या हजरत क्या कर रहे हैं, आप तो अपने आप को हलाक कर लेंगे, खून निकल गया। तो आपने कहा मैंने सुना है मेरे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अगर हराम का एक लुकमा भी तुम्हारे अंदर चला जावे और हजम होके जिस्म का हिस्सा बन जावे तो जहन्नम की आग उस जिस्म पर वाजिब है। आज मुसलमान हराम खा रहा है, और क्यों? हम पुराने शहर में बैठे हैं, लिहाजा पुराने शहर की जबान में दाल अब्दुल्ला गुड़ थैले में, हा? क्यों खा रहे हैं? क्योंकि है। आई टेल पीपल एज ए मुस्लिम ईट एनीथिंग एज लॉन्ग एज इट इज डेड। बिल्कुल इसके ताल्लुक से बहुत सख्ती से अपने ऊपर कंट्रोल करें। अगर आपको जरा भी राय बराबर का भी आपको अगर शक है, आप हाथ नहीं लगाए। मैं नहीं कह रहा हूं कि वहां पे आप एक बड़ा तमाशा खड़ा कर दे एक मसला का, नहीं, आप मत खाइए, खत्म खुशा, आपको कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, जो कर रहा अलग चीज है। अब लोग मसला लाते, मैं किसी के घर को गया तो वो अगर मैं खाया वो जिम्मेदारी उसके ऊपर, मैं कह रहा हूं देखिए मसाल मत पड़िए, जिम्मेदारी उसके ऊपर है तब भी आप मत खाइए। अब वो अगर सिद्दीक ने जो खाया जिम्मेदारी किस पे थी? नौकर पे थी, मगर क्या किया?
हमारे सामने जो मेयारात हैं, हमारे सामने जो एग्जाम्पल्स हैं, ये बहुत ऊंचे मेयार के लोग हैं, और अल्लाह तबारक व तआला के पास वही मेयार है, हमारा काम मेयार नहीं है अल्लाह के पास। तो लिहाजा किसके ऊपर जिम्मेदारी है और क्या नहीं, इसकी फिक्र मत करिए। जैसे मैंने कहा, इंस्टेड ऑफ हराम इफ आई से पॉइजन, इंस्टेड ऑफ हराम इफ आई से एलर्जन, व्हाट विल यू से? क्या आप ये कहेंगे कि मैं मर गई तो मर गई, जिम्मेदारी तुम्हारी है? बोलेगा कोई? बोला मेरे को तो मरना नहीं है भाई, जिम्मेदारी चाहे किसी को हो या नहीं हो, अपनी जान अपने को प्यारी है। बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? तो लिहाजा हलाल कमाएं और हलाल खाएं, और बिना तहकीक के कोई भी चीज़ मुंह के अंदर ना डालें। अगर आप खाएंगे हराम तो अल्लाह तबारक व तआला दुआ, हराम खाने वालों की दुआ अल्लाह कबूल नहीं फरमाते, अल्लाह उनकी इबादत नहीं कबूल फरमाते, आप दावत का काम कैसे करेंगे? पांचवी चीज़, दावत का काम दिलों के जीतने का काम है। क्यों? क्योंकि दावत का काम दिलों के बदलने का काम है। आप तो उसी चीज को बदल सकते हैं जो कि आपके हाथ में हो, है कि नहीं? मैं यहां से बैठ के अगर मुझे वो पंखा बंद करना है तो उस पंखे को मैं यहां से बैठ के तो ऑफ नहीं कर सकता ना, मुझे तो स्विच तक पहुंचना पड़ेगा। तो उस दिल को आप बदल सकते हैं जो कि आपके हाथ में है। अगर आपके हाथ में दिल है ही नहीं तो आप बदलेंगे कैसे? तो दावत का काम दिलों के जीतने का काम है, मुबाहसों के जीतने का काम नहीं है। बहस मुबाहसे का काम नहीं है। किसी नबी ने भी बहस मुबाहसा नहीं किया, किसी नबी ने भी हुज्जत नहीं की। नबी ने अपना मारूजा पेश किया, अपना पैगाम पेश किया। दिल को जीतने का काम है। इन इंग्लिश वी से यू कैन ओनली सेल टू फ्रेंड्स, सो इफ यू वांट टू सेल फर्स्ट मेक फ्रेंड्स। दिल को जीतिए। जब आप दिल को जीतेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से दावत का काम होता है। दलील, दो दलाइल सीरत के। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का फतह फरमाते हैं, फौज के साथ दाखिल हुए, 10,000 का लश्कर है, मक्के के लोग हार गए, जिन्होंने जितनी भी दुश्मनी की वो दुश्मनी उनकी ख़त्म हो गई, कुछ कर नहीं सके, दिल में थी तो थी, जाहिर नहीं कर सकते। लश्कर के साथ आप हैं मौजूद, आप खड़े हुए काबे के दरवाजे के अंदर ऊपर, और आपने बुलाया लोगों को, सब दौड़े आए, कहा कि तुम्हारे साथ क्या किया जाए? तो क्या कहा लोगों ने? लोगों ने कहा अंता अखिल करीम व इब्नुल करीम व इब्नुल करीम, कहा कि आप तो हमारे बहुत मौजिज भाई हो और बहुत मौजिज भाई के बेटे हो। तो आपने क्या कहा? आपने कहा कि जाओ, आज तुम्हारे पे कोई तुम्हारे पे इल्जाम नहीं, जाओ। जितनी अजियत तुमने पहुंचाई माफ कर दिया, जितनी तकलीफ तुमने पहुंचाई माफ कर दिया, जो माल तुमने हड़प किया माफ कर दिया, जो मेरे जो साथी थे इनका जो तुमने कत्ल किया माफ कर दिया, उनको जो अजियतें पहुंचाई उसको माफ कर दिया, जो जो भी तुमने किया, बेइज्जती की माफ कर दिया, हर चीज को माफ कर दिया। क्यों किया? देखिए, गौर से सुनिए। एक है दुश्मन को खत्म करना और एक है दुश्मनी को खत्म करना। अगर दुश्मन को खत्म करने लगो तो दुश्मनी बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, क्योंकि हर दुश्मन का एक बाप है, उसका एक बेटा है, उसकी एक माँ है, उसकी एक बहन है, उसका एक बच्चा है, उसकी एक बच्ची है, उसका कोई है, पोता है, नवासा है, ये है, वो है। दुश्मन को आपने खत्म किया, इनके सबके दिलों के अंदर आपने दुश्मनी की आग को दहका दिया। मगर दुश्मनी को खत्म किया तो एक साथ में सब खत्म हो गए, ठेसनेस नहीं हुए, बर्बाद नहीं हुए, दोस्त बन गए। नबी का काम देखो कैसा था, चाहते तो दुश्मनों को खत्म कर सकते थे, आपका हक था, आपका हक था, आप चाहते तो हुक्म देते कि सारे मर्दों को कत्ल करो, औरतें और बच्चे तुम्हारे गुलाम हैं, सब माल तुम्हारा जायज है, क्योंकि इन लोगों ने तुम्हारा माल चुराया था, अपना माल वापस लो, खत्म हो गया किस्सा, कर सकते थे। मगर फिर वो जो दुश्मनी की आग जो दहकती वो फिर कभी तक क़यामत तक खत्म नहीं होती। तो आपने क्या किया? आपने दुश्मनों को तो रहने दिया, दुश्मनी को खत्म कर दिया, तो सारे दुश्मन दोस्त हो गए। दुश्मनी को खत्म करना अहम चीज है,
दुश्मनों को खत्म करने की फिक्र मत करिए, दुश्मनी को खत्म करिए। जब दुश्मनी खत्म हो जाएगी, दुश्मन रहेगा ही नहीं, दुश्मन रहेगा ही नहीं। मगर दुश्मन को खत्म करने की फिक्र करेंगे, दुश्मन को खत्म करने की फिक्र करेंगे, दुश्मनी की आग क़यामत तक जलेगी और आपको जलाएगी। तो दीन की दावत का काम दिल जीतने का काम है, मुबाहसों का और बहसों का जीतने का काम नहीं है, दिलों के जीतने का काम है। क्योंकि दिल जब आपके हाथ में आ जाएगा, जब बदलेगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के बाद में ताइफ की तरफ बढ़े, ताइफ के लोग फौज लेकर आए और जो मारका होने का था हुनैन का, तो फौज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चल रही है। तो एक जगह नमाज का वक्त हुआ तो फौज रुकी और बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म दिया गया कि अज़ान दीजिए। तो बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने अज़ान दी। दिलों के जीतने की बात कर रहा हूँ, गौर से सुनिए। नबी का तरीका क्या था? तो बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब अज़ान दी तो ये जो फौज थी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मक्के में फतह मक्का के बाद में कई लोग नए इस्लाम में दाखिल हुए, इस्लाम में पहली बार दाखिल हुए, जो के दुश्मन थे इस्लाम के पहले, अब वो दाखिल हो गए इस्लाम के अंदर। उसके अंदर कई कुरैश के नौजवान थे, बड़े रईसों की औलाद थे, तरबियत याफ्ता नहीं थे, कलमा पढ़ा था मगर तरबियत नहीं हुई थी, नबी की सोहबत नसीब नहीं हुई थी अभी तक। तो जब बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने अज़ान दी तो वो उनके ऊपर हंसने लगे, उनका मजाक उड़ाने लगे, और उसके अंदर एक तो बहुत बढ़ चढ़ के कुछ बोलने लगा एक नौजवान जो था कि ये कौन है काला और ये है और फलाना है और गुलाम है और उसकी टांग देखो, उसका हाथ देखो, इसकी आवाज़ देखो, फलाना फलाना जो भी बोलना चाह रहे थे नाउज़ बिल्ला, वो सब बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु के ऊपर बोलने लगे, ताने कसने लगे। तो किसी ने जाके हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना दिया कि कहा गया है अल्लाह के रसूल, ये तो आपके बिलाल के इस तरह मजाक उड़ा रहे हैं। तो आपने तलब फरमाया। अब जब तलब फरमाया तो ये बड़े परेशान हो गए। अब देखिए सिपा सालार है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी फौज है मुस्लेह, अब तलब फरमाया तो ये तो बड़े हक्के बक्के हो गए, बड़े परेशान हो गए कि अरे हम तो फंस गए, मगर अब करते क्या, जाना तो था। तो जब उनको लेके आया गया तो सामने आए तो आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बैठ जाओ, बैठ गए। तो आपने कहा कि तुम में से कौन बिलाल का मजाक ज़्यादा उड़ा रहा था रज़ियल्लाहु अन्हु? तो उस आदमी की निशानदेही की गई कि साहब ये है। तो आपने उससे कहा कि और करीब आओ। अब वो उसके तो बेचारे के छक्के छुट गए, वो समझा कि अब तो हुक्म देंगे कत्ल कर दो इसको, गर्दन मार दो। तो करते क्या, जब बुलाया तो जाना पड़ा। तो वो जब करीब आके बैठा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें अज़ान देना सिखाऊं। है दीन का काम करने के लिए दिल चाहिए भाई, दिल चाहिए। आपने कहा कि मैं तुम्हें अज़ान देना सिखाऊं। वो आदमी हैरान, वो कहा मैं तो समझा कुछ मैंने इतना बड़ा जुर्म किया है मुझे सजा मिलेगी, और ये नबी कहते हैं कि मैं तुम्हें अज़ान देना सिखाऊं। तो कहा जी सिखाइए। तो आपने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा कि अच्छा अब मैं जैसे बोलूं मेरे साथ दोहराओ, मेरे बाद में इस चीज़ को दोहराओ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, उस आदमी ने दोहराया। फिर आपने कहा दो बार कहा आपने, फिर आपने कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, आदमी ने दोहराया। फिर आपने कहा अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। वो आदमी ने पूरी अज़ान दोहराई। जब हो गया तो उस आदमी ने कहा
कि अल्लाह के नबी आपसे गुजारिश है। तो आपने कहा बोलो। तो उसने कहा अल्लाह के नबी ये बिलाल जो है वो आपका मदीने में मौजिन है। कहा कि मुझे आपका आप मुझे आपका मक्के का मौजिन बनाइए, मुझे आप मक्के का मौजिन बना दीजिए। तो आपने कहा ठीक है तुम मेरे मक्के के मौजिन हो। और सीरत के मुफस्सिर लिखते हैं कि वो आदमी को अल्लाह ने बहुत लंबी उम्र दी और वो शख्स उस दिन से रोज 5 वक्त हरम में आता है, काबे का तवाफ करता है और अज़ा देता है पूरी जिंदगी है जी। दिलों के जीतने का काम किस तरह अल्लाह के नबी दिल को जीता। आपने सजा दे सकते थे, सजा का आदमी मुस्तहक भी था, सजा देने की आपके पास कुदरत भी थी, आपको सजा देने का हक भी था, मगर सजा नहीं दिया। उल्टा दुश्मन को ऐसा अपनी तरफ किया, ऐसा दोस्त बनाया कि वो सारी जिंदगी लगा दे उस काम के साथ, जिंदगी भर उसने आजादी बस। हाँ जी, छठी बात, इसीलिए इसी ताल्लुक से जो दलील कलाम मजीद की है, अल्लाह ने कहा उदउ इला रब्बिक बिल हिकमती वल मौइज़तिल हसना। अल्लाह ने कहा अपने रब की तरफ दावत दीजिए हिकमत से और मौइज़तिल हसना से, बेहतरीन वाज से, बेहतरीन नसीहत से। अल्लाह तबारक व तआला चाहते तो इस आयत को पहले मौइज़ा कहते फिर हिकमत कहते, ग्रामर में कोई फर्क नहीं पड़ता, आयत सही होती, सेंटेंस सही होता। नहीं कहा अल्लाह ने, क्योंकि अल्लाह को ग्रामर मतलूब नहीं है, अल्लाह को सिखाना मतलूब है। तरीका क्या है? तरीका यह है कि पहले हिकमत, पहले दिल को जीतो, पहले दोस्ती करो, पहले अपने आप को ऐसा बनाओ कि तुम्हारी बात सुनने के लिए आदमी तैयार भी तो हो। वो तुम्हारी शक्ल ही नहीं देखना चाहता, वो तो तुम्हारे चेहरे से उसको नफरत है, तो बात कहां से सुनेगा, बात कहां से सुनेगा। बिल हिकमती वल मौइज़तिल हसना। मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह जो तबलीग के बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, मदीने में रहते थे और मदीने में आपका इंतकाल हुआ और आपकी आपकी आप जन्नतुल बकी में दफन है। हमेशा कहते थे कि भाई रुखी सूखी तबलीग मत करो, पहले जो भी आता उनके पास कहते भाई खाना खाया, बेहद नहीं खा, पहले खाना खाओ। लंगर चला था 24 घंटे चलता था, पहले खाना खाओ। कहा कि रुखी सूखी तब भाई काले आदमियों को कुछ खिलाओ पिलाओ, उसकी सफर की थकान को उतारो, उसको उससे मोहब्बत से बात करो। है ये नहीं क्या मिलते शुरू हो गए उसके उसके ऊपर कि अल्लाह एक है, और भाई किसने इनकार किया अल्लाह एक है, भाई पहले मोहब्बत से बात करो, एक ताल्लुक बनाओ। जब ताल्लुक बनेगा तब आदमी बात भी सुनेगा, ताल्लुक ही नहीं। इस्लाम में लोग दाखिल इसलिए नहीं हुए कि इस्लाम का जो नुक्ते नजर है, जो थियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट है, उस आर्ग्यूमेंट को समझ के और उस आर्ग्यूमेंट की बिना पर कोई इस्लाम में दाखिल नहीं हुआ, ये समझ लीजिए। इस्लाम में दाखिल इसलिए हुए कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने लगे लोग, दे फेल इन लव विद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से मोहब्बत हो गई लोगों को, इसलिए दाखिल नहीं हुए कि ये बात जो कह रहे हैं वो बात हक है, इसलिए दाखिल हुए कि ये बात कह रहा है। अगर हक नहीं भी कहते तभी मानते, ये तो अल्लाह के नबी तो हक हक कैसे नहीं कहते, हक ही कहते हैं। मैं कह रहा हूं कि ऐसी बेतहाशा मोहब्बत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थी कि चाहे वो जो भी कहते लोग मानते। हमारा ये मसला है, आज आज हम मसाइल में फंस गए। आज हमको दोस्ती करने से कोई दिलचस्पी नहीं है, हमको अपने अखलाक पे दोस्ती करने के लिए अपने अखलाक पे गौर करना पड़ता है, अपने बात करने के तरीके पे गौर करना पड़ता है, अपने उठने बैठने के तरीके पे गौर करना पड़ता है कि नहीं। मगर वो मेहनत लगती है, वो हम मेहनत करने के तो आदी नहीं है। हमको क्या करना है, बस आर्ग्यूमेंट करना, ये है ये है ये है। ऐसे दिन का काम नहीं होता,
पहले दिल को जीतना जरूरी है। सातवीं चीज जो दीन के रास्ते की रोशनी है वो रास्ते की रोशनी है, आपकी रोशनी नहीं है। जो रास्ते पे रहेगा उस रोशनी से मुनव्वर रहेगा, जो रास्ते को छोड़ेगा रोशनी को अपने साथ नहीं ले जाएगा, अंधेरे में फंस जाएगा। जब तक आप दीन का काम करते रहोगे अल्लाह की मदद आपके साथ रहेगी। जिस दिन आपने दीन का काम छोड़ा अल्लाह की मदद उड़ जाएगी, क्योंकि अल्लाह की मदद रास्ते के साथ वाबस्ता है, रास्ते पे चलने वाले के साथ वाबस्ता है, रास्ते को छोड़ने वाले के साथ वाबस्ता नहीं है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इसके बाद वाली बात भी है कि हिदायत अल्लाह देते हैं, हम नहीं देते। दावत का जो काम है, दलील क्या है, क्या कहा अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। कहा गया अरे मेरे नबी, आप उनको हिदायत नहीं दे सकते जिनको आप चाहते हैं। इस आयत पे गौर करिए, ये इतनी बड़ी रहमत की आयत है, ये कोई हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई तनकीदी आयत नहीं है, ये तो बहुत बड़ी रहमत की आयत है। अल्लाह फरमाते हैं कि अरे नबी, ये हिदायत देने का बोझ आप पर हम नहीं डालेंगे, हिदायत देने की जिम्मेदारी आप पर हम नहीं डाले, वो तो हमारा काम है, हम देंगे जिसको चाहेंगे, क्योंकि दिलों को तो हम जानते हैं, दिलों को तो हम बदलते हैं। आपका काम है पहुंचा देना, अच्छे से अच्छे तरीके से आप पहुंचा दें। हिदायत की जिम्मेदारी आप पर नहीं डालेंगे। आप सोच के देखिए, अगर अल्लाह तबारक व तआला ये कानून बनाते कि तुम जब तक जन्नत में नहीं जा सकते जब तक के तुम कम से कम एक को साथ नहीं ले गए, अगर आप अल्लाह हमारे साथ ये अगर कानून लगाते तो हम में से कितने जो जन्नत में पहुंचते हैं? अरे हमारी तो कोई सुनता ही नहीं है, हमारी तो मुसलमान भी नहीं सुनता, दूसरा छोड़ो है मुसलमान भी नहीं सुनता। कितने बार मुसलमानों कहते हैं भाई जिंदगी बदलो, दीन पे आओ करो, कौन सुनता है? तो अगर अल्लाह ये जिम्मेदारी लगाते कि जब तक तुम्हें जन्नत नहीं दी जाएगी जब तक कि तुम कम से कम एक को इस्लाम में ना दाखिल करो और हिदायत की जिम्मेदारी तुम्हारे हाथ में है, तो हम क्या कर लेते भाई? हम तो जानने में पहुंच जाते हैं बिल्कुल। ये तो अल्लाह का बड़ा करम है, अल्लाह ताला ने ये जिम्मेदारी नहीं डाली, अल्लाह ने कहा ये हमारे पे छोड़ो, हमारा काम है हम करेंगे, तुम्हारा काम ये है कि बात को पहुंचाओ, हमारा तारुफ कराओ, हमारी बड़ाई बयान करो लोगों के सामने, उनको समझाओ कि उनका रब कौन है। तो ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने बेइंतहा रहम करम का मामला फरमाया और उसकी वजह से ये रहम करम हमारे तक पहुंचा। इसके माने क्या है? इसके माने ये है कि अगर आपकी वजह से, आपके काम से, आपकी बात से अगर आपको ये दिखे, और इंशाअल्लाह दिखेगा और अल्लाह आपको यकीनन दिखाए, अल्लाह से दुआ है कि लोगों में तब्दीली आ रही है, अगर आपको ये लग रहा है कि ये मेरी बात से, मेरे बयान से, मेरे काम से, मेरी मेहनत से, मेरी किताबों से, मेरे पढ़ाने से, मेरे सिखाने से लोगों की जिंदगियां बदल रही हैं, लोगों को इस्लाम में लोग दाखिल हो रहे हैं, तो कभी भी इसका क्रेडिट, ये अपनी तरफ कभी भी मंसूब नहीं करें, कभी नहीं करें। लोग करेंगे, लोग बनेगा मर साहब आपकी बात तो माशाल्लाह इतने लोगों की जिंदगी बदल गई आपकी बात से, कहा तौबा करो, तुम भी तौबा करा मैं भी। जब अल्लाह ने कहा यदि मैं यशा, तो कौन हूं मैं और कौन हूं तुम? ये तौबा करने की बेइंतहा जरूरत है, इसलिए कि ये शैतान का सबसे बड़ा, शैतान का समझे कि वो हथियार है, कि जो दीन का काम करते हैं उनके अंदर तकब्बुर लाता है। आदमी ये समझने लगता है कि मेरी वजह से हो रहा है जो कुछ हो रहा है। तो उससे होगा ये कि जब हम अल्लाह के पास पहुंचेंगे तो हमारा आमाल नामा बिल्कुल साफ, सारे आमाल खत्म हो गए, जाये हो गए, क्योंकि हमने काम दुनिया को दिखाने के लिए किया और हमने इसका क्रेडिट हमने खुद लिया, तो सारे काम बर्बाद हो। बहुत बड़ा दावा शैतान का है और इसके अंदर कभी नहीं पड़े, और इसके अंदर ये बात जान के चले कि दावत का काम हम जो करते हैं किसके लिए करते हैं भाई? अपने आप के लिए, अपने आप के लिए और अल्लाह की खुशनूदी के लिए। ये गौर से सुनिए, अल्लाह के लिए नहीं करते, अल्लाह के लिए नहीं करते, अल्लाह की खुशनूदी के लिए करते हैं और अपने फायदे के लिए करते हैं। अगर आप नहीं होंगे तो अल्लाह दूसरे को पैदा करेगा, ये बात समझ लीजिए अच्छी तरह से। अल्लाह आपके हमारे मोहताज नहीं है। दावत का काम अपनी इस्लाह के लिए है, दूसरों की इस्लाह के लिए नहीं है।
इसीलिए बार बार तौबा, बार बार तौबा, बार बार तौबा करते रहे, करते रहे, इस्तिग़फ़ार अल्लाह से माफ़ी मांगते रहे कि अल्लाह कभी भी मेरे अंदर किब्र का एक ज़र्रा भी ना आने ना पाए। अल्लाह की खुशनुदी के लिए करते हैं और खुद अपने आप के लिए करते हैं अपनी। इसके अंदर बहुत बड़ा फ़ायदा है ये सोच के अंदर, दो बहुत बड़े फ़ायदे हैं। पहले सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपके अंदर किब्र नहीं आएगा, क्योंकि आप अपने तरफ मंसूब नहीं कर रहे, आपके मैं ये तो काम मैं दूसरों के लिए मैं अपने लिए कर रहा हूँ, किब्र नहीं आएगा। दूसरी चीज़ आपकी, आपका कभी दिल छोटा नहीं होगा, आप कभी काम से थकेंगे नहीं, क्योंकि काम तो अपने लिए आप कर रहे हैं। अब सामने वाले को हिदायत मिल रही नहीं मिल रही हमको क्या वास्ता उससे, आपकी बात को कोई सुन रहा है नहीं सुन रहा कोई मतलब नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई मानता नहीं मानता कोई प्रॉब्लम नहीं। वरना ये दावत के काम में बहुत बड़ा मसला क्या होता मालूम है आपको, कि आप लगे काम में और आप कर रहे हो और आपको लग रहा कोई नतीजा नहीं दिखता, कोई बात ही नहीं मान रहा, तो शैतान शैतान लगाता है, शैतान बोलता है काहे को खाम खा के मेहनत कर रहे हो, ये तो मानते नहीं बेकार लोग है, काम छोड़ो, आदमी छोड़ देता है। हमने कई लोगों को देखा बीच में से हट जाते काम से, क्यों हटते हैं, इसलिए क्योंकि अंदर अपनी तरबियत नहीं हुई, काम को अपनी तरफ मंसूब कर रहे थे और जब लगा कि भाई काम से कुछ फायदा नहीं हो रहा काम छोड़ दिया। इसीलिए काम को अपनी तरफ मंसूब नहीं करना, काम अल्लाह को खुश करने के लिए है और काम अपनी खुद की इस्लाह के लिए है। अपनी इस्लाह तो ताहयात है, जब तक हम जिंदा इस्लाह करते रहे, सामने वाला मानता अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं मानता अल्हम्दुलिल्लाह, उससे हमको वास्ता नहीं। और इस सूरत इस ताल्लुक से जो बात सेकंड लास्ट है वो ये है कि हर किस्म की शोहरत, हर किस्म की शोहरत से दूर रहे, शोहरत से दूर रहे, शन फेम। मैं ये आपसे नहीं कह रहा हूं कि शोहरत की तरफ मत जाए, मैंने कहा शोहरत से भागिए, शोहरत से भागिए, बड़े बड़े नामों से अलकाब से भागिए। अगर आपको कोई देता है लकब तो फौरन उसकी आप रद्द करिए कि कहा कि ये लकब मेरे लिए नहीं है, मालूम नहीं किसका तारुफ करा रहे थे, मैं कोई और हूं। ये बहुत जरूरी चीज है, वरना अगेन यू गो बैक इनटू द सेम लूप ऑफ एरोगेंस, एंड दिस इज अ बिग प्रॉब्लम टुडे बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास टेक्नोलॉजी है, लिहाजा यू हैव गॉट यूट्यूब एंड दिस एंड दैट एंड फेसबुक एंड गॉड नोज व्हाट, and you are more concerned and more worried about how many hits on YouTube and how many people are watching the video and what they are doing and what they are not doing, and you know very well as if somebody just clicks on that video for 1 second and goes away, that will show as a hit. usne to aapka video dekha bhi nahi, wo to aapki shakal dekhte nafrat ho gayi to wahan se nikal gaya yaar, but it will show, no, it will count, to aap thode khush ho rahe 1 लाख लोग जो है मेरा वीडियो देखे, अरे 1 लाख लोड आप लोग आप पर लानत भेजे, वीडियो कहाँ देखा, वो 1 लाख लोगों ने तो आप वीडियो खोलते ही आपके ऊपर लानत भेज के वहां से हट गया, वो 1 लाख तो नंबर आपने देखा, ये भी हो सकता ना भाई। मैंने कहा आपके साथ नहीं होगा इंशाल्लाह, अल्लाह ताला आपके आपके दीन में और काम में अल्लाह बरकत इनायत फरमाए। मैं कह रहा हूँ कि ये बात को जहन में ख्याल रखे, इस चीज में बिल्कुल मत पड़िए, बिल्कुल मत पड़िए। बिल्कुल बिल्कुल आपने फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुमने उसको हलाक किया कहा, वो तो तारीफ। देखिए अच्छा जज़ाकल्लाह आपने बोला, देखिए दो चीज़ें हैं जो हदीस आपने बयान करी, वो ये है कि जब सामने तारीफ की गई किसी के तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने उसको हलाक किया, पर साथ में एक और हदीस है जो आपने फरमाया कि जिसने इंसान की का शुक्र अदा नहीं किया उसने रब का शुक्र अदा नहीं किया, हाँ लव यशकुर उन्नास लव यशकुरल्ला, तब इन दोनों कैसे मिलाएंगे। इसीलिए एक हदीस को लेके फिरने से नहीं होता, हदीस का हदीस सीखना पड़ता है। इसका समझने का मतलब ये है, ये दो हदीस को मिलाने का तरीका इस तरह से है कि इंसान के सामने जो तारीफ हम करते हैं, जो कि बड़ा चढ़ा के हम कहते हैं कि साहब ये शेख मिर्ज़ा यावर बेग हैं, बहरुल उलूम हैं और दीन इनके दिल के अंदर ठाटे भर रहा है जैसे कि समंदर में तूफान, ये सब ये हलाक करने की चीज़ है। अगर ये कोई कह रहा है और इसको मैं अगर सुनूं और खुदा न खास्ता मैं इस पर यकीन करूं तो मेरे वैसा बेवकूफ़ कोई नहीं। तो इससे मना किया गया कि तारीफ ऐसी मत करो जो कि
बड़ा चढ़ा के हो, मुगालता हो, जिसको हम इंग्लिश में व्हाट यू कॉल फ्लैटरी। मगर अगर एक आदमी को अच्छा काम करता है या करती है कोई, तो आप उसका शुक्र अगर आप नहीं करते तो आपने सलाह फरमाया कि तुमने अल्लाह का शुक्र नहीं किया। भाई आपके लिए कोई मेहनत करा, आपके आपकी जो उस्तादा है बेचारी, वो सारी दुनिया में उनका अल्लाह तबारक व तआला ने उनका फैज़ आम करके रखा है और सब चीज़ इतनी मेहनत कर रही है, तो आपको उनका शुक्रिया अदा नहीं करेंगे? नहीं करेंगे तो आपने अल्लाह का शुक्र नहीं अदा किया। आपका तो फ़र्ज़ है शुक्र अदा करना। मगर शुक्र अदा करते वक्त आप ये नहीं कहेंगे भाई आप तो अब ये इस ज़बान के जो है आप औलिया अल्लाह में आपका शुमार है वगैरह वगैरह, ये आपका काम नहीं है। नहीं, जितनी बात है उतनी बात आप कहें भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आपकी वजह से हमको इतनी हमको हमारा इतना फ़ायदा हो रहा है वगैरह, ये चीज़ तो शुक्र अदा करें यकीनन। और उस शुक्र अदा करने में तो आपको आप अच्छे कलमात कहेंगे तो उसकी ममानियत नहीं की गई, मगर मुगालता करने की और जो है बड़ा चढ़ा के किसी की तारीफ करने की ममानियत की गई। जज़ाकअल्लाह खैर। तो इसीलिए सब हर किस्म के जो पब्लिसिटी है और जो शोहरत है इससे बहुत दूर रहें, खामोशी से अपना काम करते रहें। आजकल का बड़ा तमाशा हो गया कि जहाँ एक काम शुरू हुआ कि फौरन फेसबुक के ऊपर आ गया, वहाँ फोटो यहाँ फोटो, देखिए ये लोग कर रहे हैं स्ट्रीट दावा फलाना, अरे अल्लाह हर वाला खुत है बिल्ला। इसके अंदर बहुत बड़ा डेंजर एक ये है कि एक तो किबर, दूसरी चीज़ सबके कान खड़े हो जाते हैं, जितने भी दुश्मनान इस्लाम है सबके कहा अच्छा ये काम हो रहा भाई इसको बंद कराओ। तो आपका जो जो बीज आपने बोया, जो मोल का फूटा, वो मोल का ही खत्म हो जाता है, वो दरख्त बनने ही नहीं पाता। और किसी भी काम को शुरुआत में खत्म करना तो आसान है, तो इसीलिए ये ढंडोरा पीटने का जो तरीका है ये बिल्कुल गलत। आप अपना काम खामोशी से करिए जहां भी आप कर रहे हैं, कोई फोटोग्राफी की जरूरत नहीं है, कोई फेसबुक की जरूरत नहीं है, कोई चीज़ की जरूरत नहीं है, अल्लाह को दिखाने अल्लाह के खुशनुदी के लिए आप काम कर रहे हैं। अल्लाह कोई फेसबुक का अल्लाह के पास अकाउंट नहीं है, समझे, अल्लाह को फेसबुक की जरूरत नहीं है। अल्लाह जानते हैं कौन क्या कर रहा है, अल्लाह जानते हैं, अल्लाह आपको उसका अजर देगा इंशाल्लाह, आप अपना काम करते रहे। अब ये बात और है कि आपने कहा कि साहब किसी लेक्चर को, किसी दर्स को, किसी चीज़ को हम ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए उसको रिकॉर्ड करेंगे, वो अलग चीज़ है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ जो आम चीज़ आजकल एक हो गया भाई, आदमी कहीं खड़ा हो गया फ़ौरन उसकी फोटो ले लीजिए, फ़ौरन फेसबुक चले गई, वो मेरा स्टेटस ही क्या चीज़ है, ये बेवकूफ़ी बात है, बिल्कुल इसको नहीं करें, इसको बिल्कुल आप इससे बहुत दूर रहें इंशाल्लाह। और आखिरी बात सबसे बड़ी, दीन के काम के लिए कभी भी उजरत नहीं ले, एक नया पैसा किसी से नहीं ले, कभी भी दीन की दावत के काम के लिए एक पैसा भी नहीं ले। अगर आप पैसा लेते हैं तो आपके लिए जायज नहीं है, क्योंकि ये अंबिया का तरीका नहीं था, ये अंबिया का तरीका नहीं था। अल्लाह तबारक व तआला ने 7 या 8 जगह इस चीज को बयान फरमाया, आप अल्लाह ने कहा कि ये तुमसे उजरत नहीं मांगते, हम तुमसे उजरत नहीं मांगते, ये तुमसे उजरत नहीं मांगते, अल्लाह तबारक व तआला ने कई बार फरमाया। दीन का काम देने का काम है, लेने का काम नहीं है। कभी भी दीन का काम पेशा नहीं है, दीन का काम आपकी नौकरी नहीं है। अब लोग इसमें एक आर्ग्यूमेंट करते हैं, कहते कि साहब मैं तो सिर्फ दीन ही का काम करता हूं 100 दिन रात, दूसरा कोई काम ही नहीं करता, तो फिर मेरा जरिया माश क्या है? पहली बात तो यह कि जब अंबिया ने 24 घंटे दिन का काम नहीं किया तो आप क्यों करने लगे? अंबिया ने नहीं किया, हर नबी का एक दूसरा काम था, जरिए माश अलग था, दीन के दावत का काम अलग था, नबियों ने नहीं किया, सहाबा ने नहीं किया। आप तो मशहूर वाकयात आप जानते हैं, उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु एक दिन खेत में काम करते और उनके जो अंसारी भाई थे वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते सीखने के लिए और रात में जाकर उनको सिखाते, फिर दूसरे दिन वो जाते और ये ऑल्टरनेट होता, क्यों करते थे भाई? जब साहबा ने दीन का काम 100 दिन रात नहीं किया तो आप क्यों करने लगे? आपको किसने बोला करने को? जरिए माश को अलग रखिए, दीन के दावत के काम को अलग रखिए। जब अल्लाह तबारक व तआला क्या करेंगे, अल्लाह आपके जरिए माश में बरकत इनायत फरमाएंगे, आपको वो जरिए माश काफी होगा, मुतमईन आप रहेंगे, दीन का काम भी अल्लाह आपसे लेगा और आप फिर किसी के सामने झुकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मैं तो साफ बात कहता हूँ दीन के दावत के काम वालों से, अगर आपको अल्लाह से लेना नहीं आता तो आप दीन का काम करने की जरूरत नहीं, आप अपने फ़राइज़ की तकमील करते रहिए, इंशाअल्लाह अल्लाह को जन्नत देगा। अगर आपको अल्लाह से लेना नहीं आता तो आप दूसरे को दे नहीं सकते, फिर आप किस लिए आए यहाँ? तो आप अल्लाह से लेना सीखिए, फिर आपको किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं। दीन के काम के लिए कभी भी एक पैसा नहीं लेना, ये बहुत अहम चीज़ है और दीन के काम के अंदर इसमें तकवीत मिलती है, ये जड़ है दीन के काम की। कि दाई जोश से और हकीकत उसी वक्त बयान कर सकता है जबकि वो किसी का वो उसके ऊपर रवादारी नहीं है, वो किसी पर किसी से कुछ नहीं लिया,
जब वो हक बात बोल सकता है अल्लाह के लिए, मगर जब वो तनख्वाह लेता है, जब उसके कोई चीज लेता है, तो फिर उसकी जबान बंद हो जाती। तो शोहरत भी जबान पे ताला डालती है, क्योंकि आप अगर वो बात कहें जिसे पॉपुलैरिटी नहीं होती तो फिर आपकी जबान पे ताला पड़ेगा, क्योंकि आप अनपॉपुलर हो जाएंगे। तो पॉपुलैरिटी एंड मनी, दीज आर द टू बिगेस्ट थिंग्स विच स्टॉप द वर्क ऑफ दीन। कीप अवे फ्रॉम ऑल ऑफ देम। और आखिरी बात, अल्लाह ने फरमाया, इज़ा जा नसरुल्लाह वल फत्ह वरअयता अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, तो क्या करना है? फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक वस्तग़फिर। अल्लाह की तस्बीह बयान करें, अल्लाह की बड़ाई बयान करें और इस्तग़फार करें, अल्लाह से माफ़ी मांगे। जब आप देखो कि लोग दौग दौग फौज दर फौज दीन में दाखिल हो, यहाँ पे कोई एक आध आदमी कलमा पढ़ने की बात नहीं हो रही, यहाँ तो सारे सारे मुल्कों की बात हो रही कि लोग जब दाखिल हो तो क्या करें। ये नहीं कहा आई एम द ग्रेटेस्ट, नो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। शुक्र अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह की बड़ाई बयान करें, अल्लाह की तस्बीह बयान करें, सजदे में गिर जाए और अल्लाह से मगफरत मांगे, माफ़ी मांगे। इसके ऊपर मेरी बात को मैं ख़त्म करता हूँ। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है आपको, हमको अल्लाह अपने काम के लिए चुने और उस काम में इस्तेकामत के साथ ताहयात बरकरार रखे। अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़बान में तासीर इनायत फरमाए कि लोगों के दिलों पर असर करे। अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़बान में तासीर इनायत फरमाए कि लोगों के दिलों पर असर करने से पहले अपने आप के दिल पर अल्लाह असर करे। और अल्लाह तबारक तआला आपकी तरबियत के लिए अल्लाह तबारक तआला लोगों को मामूर फरमाए, और आपके और हमारे कुलूब को अल्लाह हर किस्म के गलत चीज़ों से अल्लाह पाक करे, हमारे कुलूब का तस्किया अल्लाह फरमाए, हमारी तरबियत अल्लाह अपने रहम करम से फरमाए और आपसे अल्लाह राज़ी हो जाए। आपको अल्लाह तबारक तआला इस उम्मत के लिए और सारी बनी नौ इंसानियत के लिए सर चश्मा हिदायत बनाए और आपको उस रास्ते पे चलाता रखे जिस रास्ते को अल्लाह अपने नूर से मुनव्वर फरमाता है, और हमेशा उस रास्ते पे आपको रखे। और जब आप अल्लाह अपनी कुबूर में जाएं तो अल्लाह तबारक व तआला आपके कुबूर को अपने नूर से मुनव्वर फरमाए और अपने अर्श के साए के नीचे आपको अल्लाह तबारक व तआला जगह इनायत फरमाए और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक से हौज़े कौसर का पानी पीना नसीब फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और उनके सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के साथ में आपको जन्नतुल फिरदौसुल आला में बग़ैर हिसाब के अल्लाह दाखिल फरमाए। सारी दुआएं आपके अल्लाह उस तरह मकबूल फरमाए और कबूल फरमाए जैसे बनी इसराइल के अम्बिया की दुआ अल्लाह कबूल फरमाते थे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ आप मांगने से पहले कबूल फरमाए, आप जब हाथ उठाएं तो आपके हाथ नीचे आने से पहले अल्लाह कबूल फरमाए, आपकी दुआओं के अंदर अल्लाह तासीर डाले, अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ में कुव्वत डाले, ताकत डाले कि आप फिर कुफर और शिर्क के उस तूफान के सामने आप ऐसे खड़े हो जैसे चट्टान है जिसके ऊपर जो समंदर की मौज है वो चुकना चूर हो जाती है, उसके ऊपर चट्टान पे उस तरह चट्टान बना के अल्लाह आपको खड़ा करे और आपसे अल्लाह काम लेता रहे लेता रहे लेता रहे हत्ता कि आप और हम अल्लाह से मिल जाएं। व सल्लल्लाहु अला नबी करीम वाला आलिही व असहाबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।